दोस्तों एक बच्चा गन से नाक में रबड़ घूस लेता है, फिर वो बहुत ज्यादा डर जाता है। फिर उसके मम्मी पापा उसको हॉस्पिटल लेकर चले जाते हैं और डॉक्टर टॉर्च जलाकर देखता है तो वो रबड़ उसकी नाक में ही फंसी हुई होती है। फिर वो बाहर तेरे घर में धन की कमी कभी नहीं होने दूंगा और तेरे घर में सभी स्वस्थ रहेंगे। पर तुम अपने सच्चे मन से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा और कमेंट में जय भोले बाबा लिखेगा तो तेरी हर मनोकामना पूरी होगी। आकर बैठ जाता है और बड़ा हो जाता है। फिर उसके सर में दर्द होने लगता है। फिर उसके साथ क्या हो जाता है, फिर वो बड़ा होकर छींकता है तो उसके नाक से वही वाली रबड़ निकलती है जिससे कि उसे सांस लेने में बहुत अच्छा लगता है और उसकी जान बच जाती है।